Hello, welcome to Graduate Guru. We are starting with a new session of the chapter Shares and Mutual Fund. Now, we'll be seeing question which is based on purchase, sales with brokerage. So, of shares with brokerage. So, this was the B part. Now, we start with the first question of this session. That is question number 14. So, it is Mr. Kothari invested rupees 1,20,480 to buy equity shares of a company at a market price of rupees 480 at 0.4% brokerage. Find the number of shares he purchased. So, I will say over here, this is question number 14 and it is nothing but what the amount invested. So, we write over here, amount invested is equal to 1,20,480. This is rupees. After that, to buy equity shares of a company at a market price of 480. So, market price is equal to rupees 480 hai. At 0.4% brokerage. So, I will write over here, it is rate of brokerage is equal to 0.4% बोला है. So, rate of brokerage अगर 0.4% है, तो we need to first calculate कि brokerage कितना है. So, it is brokerage is equal to rate of brokerage divided by 100 into the market price. So, this is equal to, ये हो जाएगा कितना? 0.4 upon 100 into 480. So, we calculate this value, ये हो जाएगा 480 into 0.4%. So, this comes out to 1.92. ये हो जाएगा rupees. Now, ये हो गया मेरा मार्केट प्राइस, ये हो गया मेरा ब्रोकरेज वैल्यू. सो मार्केट प्राइस प्लस क्या हो जाएगा? ब्रोकरेज. क्यों? क्योंकि वो शेयर परचेस कर रहा है. सो परचेस के टाइम कॉस्टिंग में ब्रोकरेज ऐड हो जाएगा. सो आफ्टर दिस वी राइट मार्केट वैल्यू इज इक्वल टू मार्केट प्राइस प्लस ब्रोकरेज बिकॉज दिस इज द कंडीशन फॉर व्हाट परचेस एंड परचेस के टाइम ब्रोकरेज ऐड कर देंगे. सो दिस वैल्यू इज 480 प्लस 1.92. So, this becomes 481.92 ये हो जाएगा रुपीस. एंड अब मुझे चाहिए नंबर ऑफ शेयर्स परचेस्ड. तो मैं यहां पे लिखूंगा नंबर ऑफ शेयर्स परचेस्ड इज इक्वल टू अमाउंट इन्वेस्टेड अपॉन मार्केट वैल्यू. सो ये हो जाएगा 120480 अपॉन 481.92. सो दिस इज इक्वल टू.
So now let's calculate this value. It is 120,480 divided by 481.92. And the value for this is equal to kya aa raha hai? 250. So last we will say, therefore Mr. Kothari purchased 250 shares. So total number of shares is 250. So we write, therefore Mr. Kothari purchased 250 shares. So with this, this question is done. We make a note of this part. Start with the next question, that is question number 15. Sohil received rupees 107,784 after selling shares of a company at a market price of rupees 540 at 0.2% brokerage. Find the number of shares he sold. So over here, amount invested aa jayega. This is my first condition. So amount invested is equal to rupees 107,784. Sorry, this is not amount invested, ye received hai kyunki usse sell kiya hai. So it is amount received I need to write. Amount invested nahi, amount received आ जाएगा. उसके बाद आगे दिया है मार्केट प्राइस. सो आई विल राइट मार्केट प्राइस इज इक्वल टू रुपीज क्या आ रहा है 540 एंड इधर रेट ऑफ ब्रोकरेज दिया है. सो दिस इज 0.2%. So, मुझे इतना समझ में आता है रेट ऑफ ब्रोकरेज इज गिवन. सो वी कैन कैलकुलेट व्हाट द ब्रोकरेज पार्ट. सो यहां पे लिखते हैं ब्रोकरेज इज इक्वल टू. सो वी राइट इट एज रेट ऑफ ब्रोकरेज अपॉन 100 इंटू मार्केट प्राइस. So, इसका वैल्यू क्या आएगा, व्हाट इज दिस इक्वल टू, ये हो जाएगा 0.2 अपॉन 100 इनटू मार्केट प्राइस, ये हो जाएगा 540. सो दिस वैल्यू इज 540 इनटू 0.2%, तो ये हो जाएगा 1.08 रुपीस. सो नाउ ये ब्रोकरेज का वैल्यू रुपीस 1.08 है. And since he is selling that condition, तो यहां पे ब्रोकरेज जो है वो मार्केट वैल्यू में कम हो जाएगा बिकॉज दैट अमाउंट ही नीड्स टू पे. सो मार्केट प्राइस जो भी है माइनस ब्रोकरेज हो जाएगा बिकॉज दैट पेमेंट ही नीड्स टू डू. तो जितना पैसा आने वाला है उसमें से ब्रोकरेज अमाउंट कट हो जाएगा, इसलिए मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज लिखा. So this is 540 minus 1.08. So this is equal to yeah, value rupees mein aayega. Let's calculate this. 540 minus 1.08. So it is 538.92. And now we say, therefore number of shares is equal to अमाउंट रिसीव्ड लिखेंगे अपॉन मार्केट वैल्यू. सो दिस इज इक्वल टू, ये हो जाएगा 107,784 अपॉन 538.92. दिस इज इक्वल टू, सो लेट्स कैलकुलेट दिस वैल्यू. तो ये हो जाएगा 107,784 divided by 538.92. So this amounts to 200. So yahan pe last mein ek statement aayega, therefore
नंबर ऑफ शेयर्स सोल्ड इज 200. सो विद दिस दिस क्वेश्चन इज डन. वी मेक अ नोट ऑफ दिस पार्ट. Now we start with the next question, that is question number 16. Now it says, Ajay received rupees 91,632 after selling 400 shares of a company at a market price of rupees 230 at a certain brokerage. So I don't know what brokerage amount was. Rate of brokerage. So find the rate of brokerage. Bola hai. So over here, it is 16th question. We'll write the first condition. It is amount received. This is equal to rupees 91,632 bola hai. Then we have number of shares. Ye diya hua hai. This is equal to 400. मार्केट प्राइस इज गिवन. रुपीस 230 बोला है. एट अ सर्टन रेट, एट अ सर्टन ब्रोकरेज बोला है. एंड बोला है फाइंड द रेट ऑफ ब्रोकरेज. सो वी राइट ओवर हियर, लेट द रेट of brokerage B X. अगर rate of brokerage को X लिया, so यहां पे we get brokerage का value as rate of brokerage by 100 into we have the market price. So this is equal to ye ho jayega x upon 100 of 230. So this becomes 2.3x ho jayega. Now ये हो गया मेरा ब्रोकरेज का वैल्यू. नाउ सिंस इट इज अमाउंट रिसीव्ड, अमाउंट रिसीव कब होता है? जब सेल किया रहेगा. एंड क्लियरली क्वेश्चन में ये भी मेंशन किया गया है आफ्टर सेलिंग 400 शेयर्स, मतलब नंबर ऑफ शेयर्स भी पता है. सो वी नीड टू राइट ओवर हियर इट एज मार्केट वैल्यू is equal to market price minus क्या आएगा brokerage. This is what is important this question. So market price ये है 230 minus brokerage, तो ये है 2.3 times of x. अब ये वैल्यू आ गया तो दिस इज योर मार्केट वैल्यू. वी हैव नंबर ऑफ शेयर्स, वी हैव अमाउंट रिसीव्ड. सो वी राइट ओवर हियर नंबर ऑफ शेयर्स. तो इसका एक फॉर्मूला है विच सेज अमाउंट रिसीव्ड अपॉन मार्केट वैल्यू. So, ये हो जाएगा, this is 400, ये हो जाएगा 91,632 divided by 230 minus 2.3x. ये टर्म अपॉन में है, यहां पे जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड ये टर्म यहां पे आ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा. सो इट इज 230 माइनस 2.3x इज इक्वल टू 91,632 बाई 400. So this value is equal to, so अभी क्या आएगा 91,632 divided by 400.
सो इसका आंसर आ रहा है 229.08. दिस इज 230 minus 2.3x. सो नेक्स्ट स्टेप में वी राइट दिस एज 230 minus 229.08 is equal to 2.3x. सो ये हो जाएगा 0.92 is equal to 2.3x. सो नाउ वी राइट इट एज 0.92 divided by 2.3. सो ये हो जाएगा 0.92 upon 2.3. दिस इज इक्वल टू x. And here is 0.4x. Therefore, what is this x? So, ye jo x hai, that is nothing but what? My rate of brokerage. And ye rate of brokerage ka value hum yahan pe likhenge as. Therefore, the rate of brokerage is 0.4%. With this question is done. We make a note of this part. We start with the next question. That is question number 17. Geeta got 400 shares of market price of rupees 180 per share. The total amount she had to pay was rupees 72,360. Find the rate of brokerage. Now, this is question number 17. And clearly, yahan pe kya bola hai? गीता गॉट 400 शेयर्स ऑफ मार्केट प्राइस. गॉट मतलब उसने बाय किया तो जाके उसको मिलेगा, मतलब बाय किया इसका मतलब है परचेज किया. सो हियर वन थिंग इज क्लियर कि नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, तो यहां पे मैं नंबर ऑफ शेयर्स परचेज्ड लिखूंगा. Yes, I guess ये क्लियर हो गया रहेगा. Why it is purchased? क्योंकि बोला है got. Got मतलब buy किया. Buy किया मतलब purchase किया. So that is equal to how much? It is 400 share. उसके बाद market price per share is rupees 180. ये बोला गया है. अब उसके आगे दिया है द टोटल अमाउंट शी हैड टू पे, मतलब कह रहे हैं इसे उसका अमाउंट इन्वेस्टेड है, दैट इज, तो यहां पे मैं लिखूंगा अमाउंट इन्वेस्टेड इज इक्वल टू रुपीस, ये हो जाएगा 72,360 दिया है. एंड बोला है फाइंड द रेट ऑफ ब्रोकरेज. तो यहां पे ब्रोकरेज नहीं मालूम है तो लिखा लेट द रेट ऑफ ब्रोकरेज बी एक्स. सो अगर रेट ऑफ ब्रोकरेज एक्स है तो यहां पे मैंने लिखा ब्रोकरेज इज इक्वल टू क्या आ जाएगा. सो इट इज रेट ऑफ ब्रोकरेज by 100 into the market price. So this is equal to, ये हो जाएगा कितना, x by 100 of 180. So this will become 1.8 of x हो जाएगा. So ये हो गया ब्रोकरेज का वैल्यू. यहां पे मेरे पास मार्केट प्राइस पर शेयर है, तो यहां से मुझे मिलेगा मार्केट
value of each share. Per share बोलो या each share बोलो, it is one and the same. But what is this value equal to? तो यहां पे आप लिखेंगे market price plus brokerage. अरे उसको brokerage भरना पड़ेगा ना, तो वो add हो जाएगा. जो भी उसका market price था plus brokerage price per share भी add हो जाएगा. So this becomes 180 plus 1.8x. ये हो गया मेरा market value of what? Each share. Now we have number of shares equal to amount invested divided by market value of each share आ जाएगा. So what is this value equal to? Number of shares जो है that is 400. Amount invested जो है 72,360 है upon market value हो जाएगा 180 plus 1.8x. So this becomes 180 plus 1.8x is equal to 72,360 divided by 400. So let us calculate this value. ये कितना आ रहा है? It is 72,360 divided by 400. So ये आ रहा है 180.9. ये है 180 plus 1.8 of x. So now this becomes 1.8x is equal to 180.9 minus 180. यो जाएगा 0.9, यो जाएगा 1.8x. तो x is equal to 0.9 upon 1.8. So let us calculate this value. यो जाएगा 0.9 divided by 1.8. And the value for this is 0.5. So ये 0.5 जो है, this is my value of x. And what is this x? तो हम यहाँ पे चेक करते हैं. It is the rate of brokerage which is x. So rate of brokerage को we will write over here. Therefore, the rate of brokerage is 0.5%. With this question is done. Make a note of this part. Start with the next question, that is question number 18. Rohan sold some shares at a market price of rupees 300 per share with 0.1% brokerage. He got rupees 1,13,886 in this transaction. Find the number of shares he sold. So this is question number 18. Market price is equal to rupees 300 दिया है. Brokerage का rate, so I will write over here, it is rate of brokerage 0.1%. And
अमाउंट रिसीव्ड दिया है। सो इट इज रुपीज 1,13,886। अब यहां पे क्लियरली इट इज मेंशन सोल्ड, मतलब उसने सेल किया है, सेल किया है। अच्छा, अभी मार्केट प्राइस पता है, रेट ऑफ ब्रोकरेज पता है, सो पहला चीज जो हमें मिलेगा वो है ब्रोकरेज। एंड एक बार ब्रोकरेज मिल गया तो मुझे मिल जाएगा मार्केट वैल्यू, विच इज मार्केट प्राइस माइनस द ब्रोकरेज अमाउंट। तो इधर मैं लिख रहा हूं ब्रोकरेज इज इक्वल टू रेट ऑफ ब्रोकरेज डिवाइडेड बाय 100 आएगा इनटू मार्केट प्राइस 0.1 अपॉन 100 इनटू 300, जिसका वैल्यू हो जाएगा 0.3 रुपीस। सो मार्केट वैल्यू इज इक्वल टू मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज। माइनस क्यों हो रहा है, क्योंकि सेल किया है तो सेल से जो पैसा आएगा उसमें से ब्रोकरेज कट हो जाएगा। सो दैट इज द रीजन यहां पे हम लिखेंगे इट इज 300 माइनस 0.3, दिस इज रुपीज 299.7। यस, ये वैल्यू आ गया, मार्केट वैल्यू आ गया, अमाउंट रिसीव्ड है। सो यहां से मिल जाएगा नंबर ऑफ शेयर्स सोल्ड, दिस इज इक्वल टू ये हो जाएगा अमाउंट रिसीव्ड अपॉन मार्केट वैल्यू विच इज 113,886 डिवाइड बाय 299.7। सो दिस इज इक्वल टू 113,886 डिवाइडेड बाय 299.7। सो दिस विल बी इक्वल टू 380। सो विद दिस क्वेश्चन इज डन, मेक अ नोट ऑफ दिस पार्ट। Start with the next question, that is question number 19. Anil purchased 600 shares of face value rupees 10 each. The rate of brokerage was 0.8% and a total sum he paid was rupees 1,45,152. Find the market price per share. So यहां पे अनिल purchase 600 shares बोला है of face value. तो यहां पे ना सबसे पहले face value rupees 10 लिखेंगे. Number of shares purchased है, this is 600, तो यहां पे 600 लिखा. इसके बाद rate of brokerage दिया है, so we write over here rate of brokerage, this is 0.8% बोला है। After that total sum he paid was, अच्छा total sum he paid was मतलब कहने से this is उसका amount invested हो गया। रुपीज 1,45,152। फाइंड द मार्केट प्राइस पर शेयर। सो अभी यहां पे फेस वैल्यू है, नंबर ऑफ शेयर्स है, रेट ऑफ ब्रोकरेज है, अमाउंट इन्वेस्टेड है, इतने वैल्यूज है। सो अगर अमाउंट इन्वेस्टेड का फॉर्मूला देख, मतलब यहां पे नंबर ऑफ शेयर्स
दिया हुआ है, अमाउंट इन्वेस्टेड का कंडीशन भी है, हमारे पास क्या नहीं है, मार्केट वैल्यू। बट व्हाट इज मार्केट वैल्यू, ये परचेज किया है तो इट इज मार्केट प्राइस प्लस ब्रोकरेज। सो क्या नहीं है हमारे पास, इनिशियली मार्केट प्राइस नहीं है भाई, राइट। लेट द मार्केट प्राइस बी रुपीज एक्स। सो यहां पे ब्रोकरेज इज इक्वल टू रेट ऑफ ब्रोकरेज बाय क्या आएगा, 100 इंटू मार्केट प्राइस। सो व्हाट इज दिस इक्वल टू, ये हो जाएगा 0.8 अपॉन 100 इंटू क्या आ जाएगा x। सो ये हो जाएगा 0.8 डिवाइड बाय 100, सो ये हो जाएगा 0.008x। ये हो गया मेरा ब्रोकरेज अमाउंट। मुझे इतना समझ में आ रहा है कि ये परचेस किया है, क्योंकि क्लियरली मेंशन किया है अनिल परचेस 600 शेयर्स। सो जब परचेस करते हैं तो मार्केट वैल्यू जो है, दैट इज माय मार्केट प्राइस प्लस ब्रोकरेज ऐड हो जाएगा। सो दिस इज एक्स प्लस 0.008x। सो ये हो जाएगा 1.008x। ये बन गया मेरा मार्केट वैल्यू, नंबर ऑफ शेयर्स है, अमाउंट इन्वेस्टेड है। सो वी यूज दैट एज द कंडीशन बाय राइटिंग ओवर हियर, नंबर ऑफ शेयर्स इज इक्वल टू अमाउंट इन्वेस्टेड डिवाइडेड बाय मार्केट वैल्यू। सो ये हो जाएगा 600 इज इक्वल टू 145152 डिवाइडेड बाय 1.008x। सो ये हो जाएगा 600 इंटू 1.008x इज इक्वल टू 145152। सो x इज इक्वल टू 145152 डिवाइड बाय 600 इंटू 1.008। सो इसका आंसर आ रहा है एस 604.8। एंड व्हेन आई डिवाइड 145152 डिवाइड बाय 604.8, we get the value of this as 240, and ye kya hai, x ka value, and what is x represented, so x is represented by what, the market price. So yahan pe we write therefore market price is rupees 240. So with this, this question is done. We make a note of this part. We start with the next question, that is question number 20. Manani sold 220 shares at 0.5% brokerage. She received rupees 76,615 in this transaction. Find the market price of each share. So, yahan pe नंबर ऑफ शेयर्स 220 है,
रेट ऑफ ब्रोकरेज जीरो पॉइंट फाइव परसेंट बोला है. शी रिसीव्ड बोला है, मतलब यहां पे लिखेंगे अमाउंट रिसीव्ड. सेल किया है मतलब मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज हो जाएगा, दैट विल गिव मी द मार्केट वैल्यू. इधर लिख देते हैं रुपीस 76,615 बोला गया है. अब यहां पे लेट द मार्केट प्राइस बी रुपीस क्या आएगा एक्स. सो अब यहां पे लिखते हैं ब्रोकरेज रेट ऑफ ब्रोकरेज अपॉन 100 इंटू मार्केट प्राइस. सो दिस इज इक्वल टू ये हो जाएगा 0.5 अपॉन 100 इंटू एक्स एंड दिस विल बिकम 0.005x. Yes, तो ये वैल्यू आ गया एज ब्रोकरेज. एंड क्लियरली हमने स्टार्टिंग में बोला कि सिंस उसने सेल किया है सो मार्केट वैल्यू विल बी इक्वल टू मार्केट प्राइस माइनस ब्रोकरेज हो जाएगा, क्योंकि वो ब्रोकरेज उसको भरना पड़ेगा तो उतना पैसा कट हो जाएगा. सो दिस बिकम्स एक्स माइनस 0.005x. सो दिस वैल्यू इज इक्वल टू हो जाएगा 0.995x. एंड आफ्टर दिस वी राइट नंबर ऑफ शेयर्स इज इक्वल टू अमाउंट रिसीव्ड अपॉन मार्केट वैल्यू. So this is equal to amount received का वैल्यू है 76,615, मार्केट वैल्यू 0.995x, नंबर ऑफ शेयर 220. सो ये हो जाएगा 0.995x is equal to 76,615 divided by 220. This is equal to So, ये 76,615 डिवाइड बाई 220 हो जाएगा. सो ये हो जाएगा 348.25 आ रहा है. बट कैन आई से ये वैल्यू है 0.995x इज इक्वल टू 348.25. सो x का वैल्यू हो जाएगा 348.25 डिवाइड बाई 0.995. So, इसको जब मैं डिवाइड करूंगा बाय 0.995 सो वी गेट द वैल्यू ऑफ दिस एक्स एज 350. देयरफॉर व्हाट इज दिस एक्स रिप्रेजेंटिंग, ये एक्स जो है दैट इज योर मार्केट प्राइस. सो मार्केट प्राइस का वैल्यू देयरफॉर वी राइट देयरफॉर मार्केट प्राइस इज रुपीज 350. With this question is done and we also end the session over here. Please revise the concept of done in this session, that will help you for the next session. Thank you.